सर्दी में एक आम प्रॉब्लम होती है, खांसी बहुत होती है। तो एक देसी नुस्खा बनाऊंगी। अदरक और शहद मिला के एक देसी दवाई बनाऊंगी। अदरक को मैं साफ धो के कूट लिया। कूटने के बाद अच्छे से पानी में इसको 1 लीटर पानी रख के अच्छा पकाऊंगी। पाव भर मेरा अदरक था, 250 ग्राम अदरक। इसे अच्छे से ठंडा होने के बाद अच्छा कपड़े में लेके निचोड़ लूँगी, साफ कपड़े को। अब जितना पानी है इतना ही इसमें शहद मिला दूँगी। शहद मिलाने के बाद थोड़ा मिक्स करके और अच्छे से बोतल में डाल के रख सकते हैं आप। और जीभ चाहे छोटे बड़े लोगों को जिसको भी खांसी हो उसको 1 चम्मच, छोटे बच्चों को आधा चम्मच दे दो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं तो इस नुस्खे को बहुत साल से इस्तेमाल कर रही हूँ, अपने घर में यूज करके देख रही हूँ। बहुत अच्छा नुस्खा है, आप भी इसे ट्राई करिए।